हुंजा अगर हिस्टोरिकली देखा जाए तो एक बहुत ही आइसोलेटेड और रिमोट इलाका रहा है। 10,000 मुरबा किलोमीटर का ये पूरा इलाका है। 1947 तक जो है ये इलाका प्रिंसली स्टेट था और ऑटोनोमस रहा है। जब स्टेटहुड एबोलिश किया गया गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, तो यहाँ पर रूलर हुआ करते थे जिनको थम मीर कहा जाता है। तो इनकी रिहाइश अलतीत फोर्ट, अलतीत के सेटलमेंट में। अलतीत फोर्ट जंगी मकासद के लोग, खुसूसन जो रॉयल फैमिली है, उनको बचाने के लिए वो बनी हुई है। फिर उसके बाद ये शिफ्ट हो गए थे बलतीत फोर्ट में। बलतीत फोर्ट की जो हिस्ट्री है वो तकरीबन 700 साल पुराना है। और कहा यह जाता है कि जब हुंजा के किसी शहजादे की शादी हुई सिकरदू की एक शहजादी के साथ, वो डोरी में अपने साथ कारपेंटर्स, आर्टिसंस और बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के माहिरीन को लेके आई, जिन्होंने बलतीत फोर्ट का एक बड़ा हिस्सा कंस्ट्रक्ट किया। हुंजा का पूरा इलाका ग्लेशियर्स में घरा हुआ है और यही ग्लेशियर्स हुंजा के वाटर सोर्सेज हैं। और यही ग्लेशियल वाटर कहा जाता है कि हुंजा की लोगों की लंबी उम्रों की एक वजह थी कि इसमें से मिनरल्स बेतहाशा होते थे। दो हजार दस में चट्टाने गिर के, जिसकी वजह से इतना मलबा गिर गया कि एक झील बन गया, इसको अताबात लेक के नाम से जाना जाता है। गो कि वो डिजास्टर था, लेकिन लोगों ने उसको अपॉर्चुनिटी में तब्दील कर लिया अपने लिए। उसके साथ थोड़ा सा और आगे जाएंगे नॉर्थ की तरफ तो गुलमित और फासुक के इलाके हैं। फासुक के साथ फासुकोंस, तो वो एक अट्रैक्शन है जो कि शाम को अगर उनको देखें तो वो पिंक हो जाते हैं उनकी चोटियां। पुराने जमानों में हुंजा में जो एकोपेशन था वो 90% कह लें ये एग्रीकल्चर बेस्ड था, और जो भी प्रोड्यूस होता था यहीं पर ही यूटिलाइज होता था। हुंजा की जो इंडिजिनस आबादी जो है ज्यादातर हॉस्पिटैलिटी के लिए मशहूर है। बाहर के जो लोग आते हैं, जो गेस्ट्स आते हैं, उनको इज्जत दी जाती है। एक्सपेक्ट भी किया जाता है कि जो बाहर से आएंगे हुंजा के कल्चर को थोड़ा सा प्रिजर्व करने में मदद दें। मुस्तकबिल के लिए हुंजा के लोगों की ख्वाहिश ये है कि मजीद टूरिस्ट आएँ, बहुत अच्छे टूरिस्ट आएँ, हुंजा जो ब्रांड बन चुका है वो बरकरार रहे। روی ملک دیارش تو ترم هزار بتون دنیام سما نستی جنگ دیار یه رو خوش روی کنجو دوت بی مثال سبزه سبزه چپانی تمتی خاک تن کوت با یازد دریاویش تو تیروی شن زم بافتا پتکیس که هر کو سار یه رو خوش روی کنجو دوت بی مثال یه رو خوش روی کنجو دوت بی مثال